सब यूट्यूब की जनता कैसे हैं आप लोग। मैं वहाँ पर स्वागत करता हूँ आप सभी का गेमर्स काउंटर यूट्यूब चैनल पे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग क्या बात करेंगे, हम लोग बात करेंगे इन चीज़ों के बारे में। नहीं, टीवी की नहीं, टीवी पे इस पे मत जाना, इन कुछ कीबोर्ड्स पे जाना। तो सबसे पहले तो यार आज के वीडियो मैंने इसलिए बनाया हुआ है, 3 कीबोर्ड्स को कंपेयर कर रहे हैं। सबसे पहले है ये एक वायरलेस कीबोर्ड, इसकी परफॉर्मेंस चेक करनी है अपने को। तो ये कैसा काम करने वाला है, ये मैं बड़ी मुश्किल से। ये है एक मेरा वायर्ड कीबोर्ड माइक्रोसॉफ्ट का। इसकी ये वायर निकल रही है, देख सकते हो। इसीलिए मैं इसको नहीं तो और नेक्स्ट है मेरा ये नया मैकेनिकल कीबोर्ड। काफ़ी सही लग रहा है ये। तो आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में इन 3 कीबोर्ड्स के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है। तो सबसे पहले बात करते हैं इस कीबोर्ड की तरफ। तो ये है एंकिट का नॉर्मल वायरलेस कीबोर्ड। तो ये एक माउस के कॉम्बो के साथ आता है और ये मेरे हिसाब से अगर तुम एक स्टूडेंट हो और तुमको वर्क करना है पीसी पे, तो तुम्हारे लिए ये परफेक्ट रहेगा। और इसको मैंने कितना घिसा है, तो देखो ये 1 साल तो दुकान पे चला था, तब वहाँ पे इस पर टकाटक यानी बिलिंग होती थी। एंड उसके बाद ये जो है इसके कुछ कीज काम करना बंद कर दिया। तो फिर इसके बाद मैंने इसको यूज़ करना स्टार्ट किया था। तो वैसे वायरलेस के अकॉर्डिंग काफ़ी सही है। एंड इसकी अगर मैं बैंडविड्थ या फिर यूँ कह लो कि इसका जो स्पीड या फिर कह लो कि क्या बोलते हो उसको यार, वायरलेस कनेक्टिविटी, तो वो है इसकी 2.4 गीगाहर्ट्ज़। तो ठीक है, तो पुराने टाइप का है, ये 2 साल पहले लिया हुआ था, तो ये 2.4 के हिसाब से एंड नेक्स्ट की बात करें इस कीबोर्ड की, तो ये पुराना 6 साल है और आज भी साथ निभा चुका है मेरा। तो ये ऑलमोस्ट 6 महीने पहले ख़राब हुआ था, टोटली फाइन। ये कुछ 500-600 रुपये का कीबोर्ड है, तो आई थिंक इट इज़ अ ग्रेट वैल्यू, क्योंकि 6 साल एक 500 रुपये कीबोर्ड को चलाना बहुत एपिक होता है। एंड ये जो कीबोर्ड मैंने लिया है ये 1200 रुपये का है, मजाक ये 1200 रुपये का है एक्चुअली में। तो ये भी काफ़ी सही कीबोर्ड है, बट इफ़ अगर तुमको मतलब इंटेंसिव गेमिंग के लिए चाहिए तो ये मत ही लेना, क्योंकि ये कीबोर्ड में ज़्यादा मांग नहीं है, इसके माउस में सबसे ज़्यादा मांग है। क्योंकि इसका माउस जो है ना, मेरे को 1 साल तक तो कुछ प्रॉब्लम दिक्कत दिया नहीं। फिर क्या होने लगा कि भाई इसका सेंसर जो है वो वीक होने लगा, या फिर यूँ कह लो जो कनेक्टिविटी जो उसकी थी पीसी के साथ, वो थोड़ी सी वीक होने लग गई। तो उसी चक्कर में भाई इसका माउस जो है ना, क्लिक करते करते कभी कभी अपने आप ही कनेक्टिंग मोड में चला जाता था, और इसकी वजह से मेरे से गेमिंग होती नहीं थी, ना स्क्रीन पर चैट पढ़ पाता था ना, इसीलिए मैंने इसको लिया। तो इसका माउस अगर तुमने इसका रिव्यू नहीं देखा तो मैं देख लेना यार, चैनल पे जाके बहुत अच्छा बना है ये रिव्यू। और नेक्स्ट की बात करूँ यार इस वाले कीबोर्ड की, तो ये एक बजट मैकेनिकल कीबोर्ड है। इसको देखने का इतना मन करता है कि इसके लिए हम अपने सारे रूम की लाइटें बंद करके दिखाना चाहूँगा। तो देख सकते हो इतनी सही RGB। तो दिस इज़ दैट। और बात करें इसकी यूजेबिलिटी की, तो ये पर्टिकुलरली बना है गेमिंग के लिए, और इसके कुछ एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले एडवांटेज जो सबको फेंक देता है, तो हाँ, तो इसका जो एडवांटेज है सबसे पहले वो है कि ये RGB है। तो ये यार देखो, ये दुनिया की कोई भी चीज़ को हरा सकता है RGB पे होने के नाते। एंड इसके अंदर आपको मिलते हैं, ऐसे बताना पड़ेगा, मेरे को फ्रेम में ही नहीं आ रहा है। इसके अंदर तो मिलता है टोटल 3 बैकलाइट मोड्स। ये है नंबर 1, ये बंद हो गया था, ये नंबर 1, इस नंबर 2, नंबर 3 एंड और ये है इसका ब्रीदिंग मोड, यानी कि ये तीनों के अंदर सिग्नाइज करता रहता है अपने आप से। तो अभी के लिए मैं इसको ऑफ कर देता हूँ क्योंकि फ्रेम में बीच में आएगा। एंड नेक्स्ट की बात करें यार इसकी, तो मैंने इसको लेके ज़्यादा टाइम हुआ नहीं है, बट while shifting from this keyboard to this and food after that this, तो मेरे को बहुत सही लगा। सबसे पहले ये कीबोर्ड यार एकदम सॉफ्ट क्लिक वाला है। मैं तुमको पास से आवाज़ सुनाता हूँ इसकी, तो सारों कैसी की तैसी होने वाली है। मैं कंट्रोल दबा रहा हूँ, इसकी आवाज़ सुन सकते हो। तो दिस इज़ एन साइलेंट कीबोर्ड, और इसको मैं साइड ही करना प्रेफर करूँगा क्योंकि भाई ये मेरे फ्रेम में आ रहा है। एंड बात करते हैं अब इसके साउंड की। सो यू कैन हियर इट लाइक दिस। मैं ज़्यादा नहीं दबा रहा हूँ, बट यही इसका साउंड है, रियल साउंड। इसको बात करें इस मैकेनिकल की, तो दिस इज इट साउंड। तीनों में मैंने कंट्रोल और एक्टिव दबा दिया था बहुत। एंड देखो यार ये थोड़ा सा ना साइलेंट सा कीबोर्ड है, थोड़ा सा साइलेंट। अब ये मेरे जैसों के लिए तो बहुत सही है,
क्योंकि मेरे हॉल में ही मेरे जहाँ पे मेरा सेटअप रूम है ना, वहीं पे सब आके लेट जाते हैं, यानी कि सभी को मेरे ही रूम में आके उंगल करनी होती है। ये मेरे को पता नहीं ये क्यों बोल रहा हूँ मैं, बट इसके लिए ये बहुत परफेक्ट है। कभी यहाँ पे कोई लेटा हुआ है, मेरा भाई लेटा हुआ है, तो वो बोलता है आवाज़ मत करो, तो इसके लिए ये परफेक्ट होता है मेरे लिए। कभी कभी मैं क्लास अटेंड कर रहा हूँ तो साथ में गेम खेल रहा हूँ, नहीं नहीं नहीं, ये मैं क्यों बता रहा हूँ। चलो तो आगे बढ़ते हैं वीडियो में। तुमने कुछ सुना नहीं है सो जाओ, नहीं कुछ सुना नहीं है तुम लोगों ने। एंड आगे बढ़ते हैं इनके प्राइसिंग्स के अकॉर्डिंग। तो देखो, अगर तुम लोग को यूज़ करना है स्टूडेंट्स के लिए या फिर तुमको चाहिए एक नॉर्मल यूसेज के लिए, मैं तुमको यूज़ करूँगा वायरलेस। ये लंबा है, टिकाऊ है, सस्ता है। और दूसरा तुम लोगों को चाहिए अगर सेटअप क्लीनलीनेस, ये वो सब तुमको अगर घुसाना है उसके अंदर, तो मैं तुमको रेकमेंड ये करूँगा, क्योंकि ये वायरलेस है तो सेटअप क्लीनलीनेस हो जाती है। और एक चीज़ मैं तुमको छोटी सी रेकमेंड करूँगा, इसके साथ एक वायर्ड माउस दे देना, क्योंकि भाई ये इतना टट्टी कीबोर्ड है ना, मैं क्या बताऊँ तुमको। और नेक्स्ट की बात करो यार इसकी, तो यार तुम इसको हर एक सेटअप में यूज़ कर सकते हो, बट ये इंटेंसिवली बनाए गेमिंग के लिए। भाई काफ़ी पसीने आ रखे हैं मेरे को। तो ये इंटेंसिवली बनाए गेमिंग के लिए, और तुम इस पर बहुत सही गेमिंग कर सकते हो। मैं इस पर पर्सनली GeForce Now चलाता हूँ। एंड जिनको नहीं पता GeForce Now क्या है, तो वो एक NVIDIA का क्लाउड गेमिंग सॉफ्टवेयर है, फ्री में यूज़ करता हूँ मैं VPN कनेक्ट करके। तो उसमें यार VPN का मैं ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि देखो जब तुम तुम्हारे PC में क्लिक दबाते हो तो जाता सबसे पहले तुम्हारे इंटरनेट राउटर के अंदर, वहाँ से जाएगा ISP से जाएगा GeForce Now के वहाँ सर्वर पे, तो वहाँ से फिर वो रिटर्न भी आना है उसके, यानी कि तुम्हारे मॉनिटर पर रिएक्शन भी देना है उसको। तो ये टाइम में यार एक रिस्पॉन्स टाइम जो होता है कीबोर्ड का मैटर करता है, जो कि ये बिल्कुल नहीं करता था। मैं इस पर स्पेस अभी दबा रहा हूँ, रिस्पॉन्स 3 सेकंड बाद आ रहा है। तो ये था। और उस वाले कीबोर्ड को मैं खेलता नहीं था उसके साथ, GeForce Now के साथ, क्योंकि उसके कुछ बटन उड़ चुके हैं, और मैं CS को ज़्यादा खेलता हूँ GeForce Now पे, क्योंकि मेरे को उसको मज़ा आता है खेलने में। तो इसीलिए मैंने चैनल का नाम भी गेमर्स काउंटर रख दिया है। मैं क्यों बता रहा हूँ, इसकी स्टोरी ऑलरेडी बताई हुई है मैंने, तो एक लाइव स्ट्रीम में बताई थी। तो और ये भाई कते OP, मतलब फटाफट से तुम्हारा काम हो जाता है। एंड वो बहुत बार होता है कि भाई लंबी स्क्रिप्टिंग करनी है या फिर नोट्स लिखने हैं PC पे, या फिर समझ लो फोटोशॉप का कोई काम करना है, तो ये बहुत होती है उसके अंदर, कते चुम्मेश्वरी काम करता है ये। और बात करते हैं तीनों के कंपैरिजन की, तो मेरा रिव्यू ये है, अगर तुम थोड़ा सा बजट बढ़ा सकते हो और तुम्हारे पास एक डिसेंट PC यानी कि 30-40 हज़ार का, तुम ये कीजिए। सेटअप क्लीननेस गई भाड़ में, अगर तुम ये लोग है ना, अगले 1 साल के बाद अगर तुम नहीं पछता तो मेरा नाम बदल देना। नहीं, कभी हो सकता है कंपनी के हाथ मदद दे दिया हो या फिर मेरे साथ स्कैम हुआ हो। और वो 500 रुपये वाले कीबोर्ड की बात कर रहा हूँ, अगर तुम्हारे पास एक Pentium G620 यानी मेरे जैसा PC तो ले सकते हो। मैंने तो सिर्फ और सिर्फ GeForce Now के लिए आई इस कीबोर्ड की, और मेरे को थोड़ी सी लंबी वर्क पे टाइपिंग करनी होती है, और मैं पूरा दिन PC पे बैठा हूँ, तो इसी के लिए मेरे को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मेरे को ब्रेस्ट चाहिए होता है, मेरे को लंबे टाइम पे गेमिंग करनी होती है, बहुत ज़्यादा टाइपिंग करता हूँ मैं PC पे, और काफ़ी ज़्यादा भाई फोटोशॉप वगैरह का काम होता है उसमें, फोटोशॉप में माउस और कीबोर्ड दोनों का काम आते हैं, तो बहुत ज़्यादा सही चलता है उस पर। तो यह था मेरा रिव्यू इन तीनों कीबोर्ड कंपैरिजन पे। अगर तुम इसका पार्ट 2 चाहते हो तो मैं वो भी लाऊंगा, उसके लिए मैंने कुछ कंटेंट बचा के रखा है, वो मैं क्यों नहीं ला रहा हूँ, क्योंकि आया आज नहीं। तो आज की वीडियो लेते रखते हैं, मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में। एंड अगर तुम लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब मारो, और डिस्क्रिप्शन में मैं इजी का लिंक दे रहा हूँ, क्योंकि हम दोनों का एक बहुत बड़ा कोलैब आने वाला है। किस बारे में है वो मैं अभी नहीं बताऊंगा, वो तुमको आने वाले वीडियोस में पता चलता रहेगा। तो उस कोलैब को देखना मत भूलना, एंड कमेंट, बाय।